back to our class. So today we are going to start a new topic, a fresh topic from our second unit topics of law. So this class is going to be an introductory class for law of contract. This is the second topic in our unit and it is a very interesting topic. Now without wasting any more time, let's begin. Let's begin with our first class of law of contract. Introduction to contract. Contract are an important part of commercial law because all commercial law transactions usually begin with an agreement or a contract. Now it is stating in this first paragraph that contracts are an important part, they are a crucial part because they are the very first stage of all the business transaction, commercial law transaction. Bhai, sabse pehle contract hota hai, uske baad once we get into a contract, then only we start proceeding with the actual transaction or exchange of services. Theek hai? Business transaction involving sales, purchase or exchange of services have become an integral part in day-to-day activities. In such instances, an agreement or a contract is necessary for determining the rights, obligations and liabilities of parties when they enter into any business transaction. The Indian Contract Act is the law governing contract in India. Now what is it saying that why do we need contract? Because contracts define ki kaun si party ki kya liabilities hongi, kya obligations hongi, kya karna hai unhe aur kya nahi karna hai unhe, theek hai? अगर हम कोई चीज़ सेल परचेज कर रहे हैं तो किसका क्या कंसिडरेशन होगी, कैसी कंडीशन में आप चीज़ भेजेंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा, इफ़ देर इज़ एन एक्सचेंज ऑफ सर्विसेज तो उसमें क्या कंडीशंस होंगी, ये सब कुछ मेंशनड होता है हमारे कॉन्ट्रैक्ट में, ठीक है। एंड कॉन्ट्रैक्ट में मेंशनड होता है कि हमारी कौन सी जो पार्टी है वो क्या करेगी और क्या नहीं करेगी, क्या कंसिडरेशन होगा, क्या लाइबिलिटीज़ होंगी, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। एंड इन इंडिया वी गवर्नड बाय इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, इसे हम लोग ICA कहेंगे आगे हमारे चैप्टर में, बहुत सारी जगह पे इसका यूज़ होगा, सो कीप इट इन माइंड। अकॉर्डिंग टू इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872, एन एग्रीमेंट दैट इज एनफोर्सेबल बाय लॉ इज अ कॉन्ट्रैक्ट एज पर सेक्शन 2H, ठीक है। नाउ व्हाट इज इट सेइंग दैट सेक्शन 2H ऑफ ICA, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, सेज दैट एग्रीमेंट विच इज enforceable by law is a contract. What is the important word here? Enforceable by law. आप लोग भी please mark कर लीजिए, it is enforceable by law. सारे agreement नहीं, बस वही agreements जो enforceable by law है, ठीक है। An agreement in simple word is a promise. Now question आता है कि agreement क्या है? Agreement हम लोग बोल सकते हैं कि it is a kind of a promise, it's a kind of a conversation. मैंने आपसे कहा अबे यार मैं ना तेरे को ये इतने में बेच दूंगा पक्का, तो this is agreement. All agreements are not contract. Agreements must meet certain criteria. ठीक है। Now for agreement to become a contract, there are some criteria. सारे agreements को हम contract नहीं कह सकते हैं, ठीक है। And what are the criteria? There should be consideration, ठीक है। In that agreement there should be consideration. Consideration का मतलब क्या है? मैं आपको बोल रही हूँ मैं अपना मकान बेच दूंगी, पर आप भी तो मुझे बदले में कुछ दोगे ना, 5 लाख रुपये, 10 लाख रुपये, that is consideration. There should be a consideration. Parties must be competent मतलब they should, ये हम लोगों ने अपने ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में भी पढ़ा था, they should be competent, they should be of sound mind, they should be major and then they should not be abstained by any law of the land, ठीक है। फ्री कंसेंट बिटवीन द पार्टीज, कोई भी फोर्सेबल कंसेंट नहीं होनी चाहिए, फ्री कंसेंट होनी चाहिए, हम दोनों अपनी इच्छा से स्वेच्छा से इस कॉन्ट्रैक्ट में आ रहे हैं। लॉफुल ऑब्जेक्ट, कुछ भी इलीगल नहीं होना चाहिए उस कॉन्ट्रैक्ट में, ठीक है। उसका जो मोटिव है, जो ऑब्जेक्ट है, वो भी इलीगल नहीं होना चाहिए। नॉट एक्सप्रेसली डिक्लेयर्ड वॉइड बाय लॉ इन ऑर्डर टू क्वालिफाई एज अ कॉन्ट्रैक्ट, यहाँ पे क्या कह रहा है ये, एक्सप्रेसली हमारे लॉ ने उसे गलत नहीं बताया है, उस टाइप के कॉन्ट्रैक्ट्स को गलत नहीं बताया है, उसके ऑब्जेक्टिव को गलत नहीं बताया है, ठीक है। इट इज़ इम्पॉर्टेंट दैट द पर्सन टू अ कॉन्ट्रैक्ट शुड ऑल्सो हैव द इंटेंशन एंड माइंड सेट टू एंटर इन टू अ कॉन्ट्रैक्ट। नाउ दिस इज़ अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, वॉट इज इट सेइंग दैट द पर्सन हु इज़ गेटिंग इन टू द कॉन्ट्रैक्ट शुड हैव इंटेंशन एंड माइंड सेट। ये नहीं कि मैंने तो मजाक में कोई बात कही थी, मेरी कोई इंटेंशन नहीं, अब आप इस बात को पकड़ के बैठ जाओ, भाई मैम आपने तो कहा था आप 5 लाख रुपये में अपना घर भेज दोगे, भाई मेरी कोई इंटेंशन नहीं है, मैं तो मजाक कर रही थी, ठीक है। All contracts are agreement, but all agreements are not contract. It is very important. All
agreements, all contracts are agreements, but all agreements are not contract. क्यों? क्योंकि enforceable by law होना चाहिए agreement. जो enforceable by law हो, जहाँ पे mindset हो, intention हो, वो ही आते हैं contract की category में, वो ही आगे चल के contract बनते हैं. In a leading case of Balfour versus Balfour, the validity of an agreement entered between a husband and wife was in question. ठीक है, अब ये जो हम illustration पढ़ रहे हैं, case study पढ़ रहे हैं, इसमें हम लोग पढ़ेंगे husband और wife के बारे में. The husband and wife went on leave to England and the wife fell ill in England. The doctors who treated the wife advised her to take full bed rest and remain in England in order to continue the treatment. The wife stayed in England. When the leave was over, the husband went to Ceylon where he was employed and promised to send a sum of 30 pounds to wife every month for her stay in England. He sent the amount for some time and later on, due to difference and misunderstanding between them, the husband stopped sending the amount. The wife initiated an action to recover the arrears due to her. The court dismissed it on the ground that the agreement entered between the husband and wife was not a contract. ठीक है, क्या कह रहा है कि दो हस्बैंड वाइफ थे, बालफोर वर्सेस बालफोर, मिस्टर बालफोर, मिसेस बालफोर. ठीक है, अब वो लोग छुट्टियों में इंग्लैंड गए और इंग्लैंड में मिसेस बालफोर की हो गई तबीयत ख़राब. जब उनकी तबीयत ख़राब हो गई, व्हेन शी फेल इल, तो उन्होंने ट्रीटमेंट लिया, तो वहाँ के डॉक्टर्स ने कहा कि शी शुड टेक बेड रेस्ट एंड शी शुड स्टे इन इंग्लैंड फॉर हर फर्दर ट्रीटमेंट. अब भाई जो लोग घूमने गए थे, उन लोगों की छुट्टी कभी ना कभी तो ख़त्म होगी, तो वापस हस्बैंड मिस्टर बालफोर अपने घर आ गए, अपने होम टाउन आ गए. ठीक है, एंड ही सेड टू हिज वाइफ दैट यू स्टे इन इंग्लैंड, आई सेंड यू मनी, इट शुड बी 30 pounds, आई विल सेंड यू मनी एंड यू कैन कंटिन्यू विद योर ट्रीटमेंट. अब उन्होंने कुछ टाइम तो पैसे भेजे, उसके बाद देर वॉज सम मिसअंडरस्टैंडिंग, सम डिफरेंसेज, एंड देन ही स्टॉप, द हस्बैंड स्टॉप सेंडिंग मनी. वाइफ इनिशिएटेड अ लीगल एक्शन, ठीक है, फॉर ऑल द अरियर्स. शी सेड शी टुक एन इलीगल एक्शन सेइंग दैट देर वॉज अ कॉन्ट्रैक्ट, मेरे हस्बैंड ने मुझसे कहा था, एग्रीमेंट किया था, देर वॉज अ कॉन्ट्रैक्ट, मुझे पैसे मिलने चाहिए. एंड कोर्ट डिसमिस्ड इट ऑन द ग्राउंड दैट दिस एग्रीमेंट बिटवीन द हस्बैंड एंड वाइफ वॉज नॉट अ कॉन्ट्रैक्ट. क्यों नहीं था? अगर आप लोग थोड़ा सा सोचें तो फर्स्टली यहाँ पे कोई लीगल, इसे लीगल कन्वर्ट करने की, लीगल बनाने की कोई इंटेंशन नहीं थी. ठीक है, कोई लीगल एक्शन लेने की इंटेंशन नहीं थी. ठीक है, नाउ सी व्हाट वाज द लॉजिक गिवन बाय कोर्ट. द अरेंजमेंट बिटवीन हस्बैंड एंड वाइफ वाज ओनली अ मॉरल ऑब्लिगेशन. Underline the word moral obligation, and the parties never intended to create any legal relationship. ठीक है भाई, husband wife थे, wife की तबीयत ख़राब हो गई, husband ने moral duty समझी अपनी कि भाई मेरी wife है, मुझे को ध्यान रखना है, इसलिए he said that I'll send money, इसलिए उसने पैसा भेजना शुरू किया. ठीक है, but there was no intention to get into a legal relationship. उसने उन्होंने कोई contract नहीं बनाया था. The decision clearly shows that agreement that creates legal obligation are only contract, and those agreement that do not intend to create legal relationship are not contract. ठीक है, ये नहीं कि अब भैया आप कल को बोलने लग जाओ अपने घर वालों से कि यार आप लोगों का और मेरा कोई contract है. नहीं, it is their mere moral obligation, their social requirement or their love and affection for you. ठीक है, ऐसा नहीं है कि उन्हें आपके सारे खर्चे उठाने चाहिए, आपके जायज़ नाजायज सारे खर्चे उठाने चाहिए. ओके, सो गेट इट क्लियर कि कोर्ट भी बोलता है कि ये सब चीज़ें कॉन्ट्रैक्ट नहीं बन जाती हैं, आपकी कोई लीगल राइट नहीं है. नाउ द मेकिंग ऑफ एन एग्रीमेंट, जनरल प्रिंसिपल्स. ठीक है, नाउ देयर आर सम की प्रिंसिपल्स, वी आर गोइंग टू रीड देम वेरी क्विकली एंड वील स्टडी देम एज एन फोर्थ दे विल कम इन फ्रंट ऑफ अस. आगे इस चैप्टर में जो जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो सारे टॉपिक्स हम लोग कवर करेंगे. ये प्रिंसिपल्स में से भी काफ़ी सारे, ऑलमोस्ट सारे ही हम लोग कवर करेंगे. ठीक है, सो अभी हम लोग वी आर गोइंग टू जस्ट हैव अ क्विक लुक एट देम. तो वॉट आर द एसेंशियल एलिमेंट्स? फर्स्टली ऑफर. किसी भी एग्रीमेंट के लिए, कॉन्ट्रैक्ट के लिए एक ऑफ़र होना चाहिए. ठीक है, ऑफ़र होगा, मैं आपसे बोलूँगी कि यार अपना घर बेच रहे हो या कि मैं आपको 5 lakh rupees दूँगी, तभी तो कोई बात आगे बढ़ेगी. एक्सेप्टेंस होनी चाहिए, आप बोलोगे हाँ हाँ मैम ठीक है मैं बेच रहा हूँ, मेरे को 5 lakh rupees दे दो. कंसिडरेशन होनी चाहिए 5 lakh rupees. ठीक है, कैपेसिटी टू कॉन्ट्रैक्ट होनी चाहिए, मैं भी मेजर होनी चाहिए, आप भी मेजर होनी चाहिए, मैं भी साउंड माइंड की होनी चाहिए, आप भी साउंड माइंड की होनी चाहिए. ठीक है, और
आपको भी लीगली अलाउड है कॉन्ट्रैक्ट्स में आना, आप लोग एब्सटेंट नहीं हो, मैं भी एब्सटेंट नहीं हूँ, फ्री कंसेंट होनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि मैं आपके आपको गन पॉइंट पे बोलूँ कि अपना मकान बेच दो, ऐसा नहीं होना चाहिए। देर शुड बी फ्री कंसेंट। अनलॉफुल ऑब्जेक्ट नहीं होना चाहिए, कुछ भी अनलॉफुल नहीं होना चाहिए। मैं ये नहीं बोलना चाहिए मुझे आपको कि मैं आपको अपना मकान बेचूँगी, आप मेरे लिए इसका मर्डर कर दो, ठीक है। डिस्चार्ज, कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। रेमेडीज़, अगर किसी भी रीज़न से कोई भी प्रॉब्लम आती है, हम लोग पार्टीज कोई भी प्रॉब्लम फेस करते हैं, तो हम लोग उसे कैसे ओवरकम करेंगे, कौन, अगर आप अपना पार्ट का जो कॉन्ट्रैक्ट का जो आपका पार्ट है वो फुलफिल करने में फेल हो जाते हैं, तो मेरे लिए क्या रेमेडीज़ हैं, और अगर मैं फेल हो जाती हूँ तो आपके लिए क्या रेमेडीज़ हैं, ठीक है। इम्पॉसिबिलिटीज़, अगर कुछ ऐसा हो जाता है कि अब वो कॉन्ट्रैक्ट करना ही पॉसिबल नहीं है, इट कुड बी कि लॉ ने सडनली मना कर दिया या फिर कोई और रीज़न आ गया है, तो उस सिचुएशन में हम लोग क्या करेंगे, ऐसे कब होता है कि कोई भी कॉन्ट्रैक्ट करना इम्पॉसिबल हो जाता है, ठीक है। दीज आर द सम एसेंशियल्स ऑफ अ कॉन्ट्रैक्ट।